फ्रेंड्स, मैं हूँ सृष्टि सेन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नन्हे टीचर। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक कक्षा 7 के पाठ 8 पवन, तूफान और चक्रवात पार्ट 1 है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम पठनीय बिंदु देख लेते हैं जो कि आज हम पढ़ेंगे। नंबर 1 पे है पवन, तूफान व चक्रवात क्या होते हैं। नंबर 2 पे है पवन के सामान्य गुण। नंबर 3 पे है इस टॉपिक में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम नंबर 1 बिंदु पवन, तूफान व चक्रवात क्या होते हैं वह जान लेते हैं। पवन, तूफान और चक्रवात हवा के वेग एवं वायुदाब के अंतर के कारण उत्पन्न होते हैं। दोस्तों, जो पवन, तूफान और चक्रवात होते हैं वह हवा के वेग मतलब हवा की गति एवं वायुदाब मतलब वायु के दाब के अंतर के कारण ही पैदा मतलब उत्पन्न होते हैं। नंबर 1 है पवन, नंबर 2 तूफान और नंबर 3 चक्रवात। सबसे पहले हम पवन के बारे में जान लेते हैं। सामान्य वेग मतलब गति से बहती हवा को हम पवन कहते हैं। दोस्तों, जो सामान्य वेग मतलब जो रोजाना हवाएं चलती है, सामान्य वेग मतलब सामान्य गति से, उसी हवा को हम पवन कहते हैं। अब है तूफान। जब हवा का वेग सामान्य से बहुत अधिक हो जाता है तो हम उसे तूफान कहते हैं। दोस्तों, जो हवा का वेग होता है, हवा की गति होती है, सामान्य से बहुत ही अधिक हो जाती है, उसे हम तूफान कहते हैं। दोस्तों, जो हवा की गति होती है मतलब जो हवा का वेग होता है वह सामान्य से बहती है उसे हम पवन कहते हैं, और उससे अधिक बहुत अधिक हो तो उसे हम तूफान कहते हैं। दोस्तों, हमने पवन और तूफान के बारे में जान लिया। अब हम चक्रवात के बारे में जान लेते हैं। जब हवा का वेग बहुत अधिक हो तथा वायुओं में अत्यधिक अंतर हो तो चक्रवात उत्पन्न होते हैं। दोस्तों, जब हवा का वेग बहुत ही अधिक और वायुदाब में अत्यधिक अंतर हो तो उसे चक्रवात उत्पन्न होते हैं। दोस्तों, जो हवा का वेग भी बहुत ज़्यादा हो जाता है और जब वायुदाब में भी बहुत ही ज़्यादा अंतर आ जाता है तब चक्रवात उत्पन्न होते हैं। मतलब ये दोस्तों है तो हवा के वेग से ही उत्पन्न होते हैं। अब है चक्रवात। तूफान का ही विकराल रूप होता है लेकिन इसमें वायु की अनेक परतें होती है। दोस्तों, तूफान में सिर्फ वायु की एक परत होती है पर चक्रवात में वायु की अनेक परतें होती है, इसलिए बहुत ही भयंकर होता है। दोस्तों, हमने पवन, तूफान व चक्रवात क्या होते हैं ये जान लिया। अब हम जो पवन होते हैं उसके सामान्य गुण जान लेते हैं। पवन के निम्नलिखित गुण या प्रभाव होते हैं। नंबर 1 है वायु दाब डालती है। जैसे गर्म जल के पात्र पर ठंडा पानी डालने पर पात्र पिचक जाता है। जैसे दोस्तों, आपने एक प्लास्टिक की बोतल ली, उसमें एक गर्म पानी का गिलास डाला, अब आप उसका ढक्कन को बंद कर देंगे, तब आप उसके ऊपर से ठंडा पानी डालेंगे तो वो आप देखेंगे कि तो वह बोतल पिचक जाती है। मतलब दोस्तों, जो जैसे हम पहले बोतल में गर्म पानी डालते हैं तो उसमें वाष्प बन जाते हैं, मतलब हवा की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, इसलिए वह फूल जाते हैं। जैसे हम उसके ऊपर ठंडा पानी डालेंगे तो जो वाष्प थी वह फिर से जल में बदल जाएगी, इसलिए वह सिकुड़ जाएगी, वह पिचक जाएगी। तो इससे ये पता चलता है कि वायु दाब डालती है। अब है पवन का वेग बढ़ने से वायुदाब घट जाता है। दोस्तों, जो पवन की गति होती है उसके बढ़ने से वायुदाब घट जाता है। जैसे बोतल में फूंक मारना। जैसे दोस्तों, आपने एक बिना ढक्कन की बोतल ली, अब आप उसमें फूंक मारोगे तो वह बोतल फूल जाएगी। मतलब जो पवन का वेग बढ़ा मतलब पवन की गति बढ़ी तो इससे उसका वायुदाब घट गया। अब है 2 गुब्बारों के बीच फूंक मारकर पास लाना। जैसे दोस्तों, आपने एक 2 गुब्बारे फुलाए, जल से भरकर 2 गुब्बारे फुलाए, अब आप उन गुब्बारों के बीच में हवा मारेंगे तो वह गुब्बारे पास में आएंगे। इस प्रकार इसमें जो पवन का वेग होता है, गति होती है, इस प्रकार जो ये गुब्बारे के बीच की जगह होती है वहाँ पे पवन का वेग बढ़ा और पीछे खान में वायुदाब घट जाता है, इसलिए वह पास में आने लग जाते हैं गुब्बारे। अब है कागज की पट्टी पर फूंक मारने से ऊपर उठना। जैसे दोस्तों, आपने कागज की नली या पट्टी ली, अब आप उसको फूंक मारोगे तो वह ऊपर आएगी क्योंकि उसके पवन के वेग बढ़ जाता है और उसका वायुदाब घट जाता है। अब है गर्म करने पर वायु का प्रसार होता है तथा ठंडा करने पर वायु सिकुड़ती है। जैसे गर्म पानी में गुब्बारे का फूलना व ठंडे पानी में सिकुड़ना। जैसे कि दोस्तों, आपने एक परखनली ली, अब उस परखनली को वह दोनों साइड से खुली है और अब आप उस परखनली को एक गर्म पानी के गिलास में डालेंगे, उसके ऊपर एक गुब्बारा लगाएंगे तो दोस्तों आप क्या देखेंगे? आप देखेंगे कि गर्म पानी के ऊपर परखनली रखने पर गुब्बारा फूल जाता है।
इसी प्रकार आप उसी प्रखनली को एक ठंडे गिलास में जिसमें ठंडा पानी हो उसमें डालो तो गुब्बारा वापस सिकुड़ जाएगा। मतलब जो हमने जैसे कि ऊपर पढ़ा था कि जो गर्म पानी होता है, जैसे कि हमने एक बोतल में गर्म पानी डाला तो वह फूल जाती। इसी प्रकार जब हम परखनली में गर्म पानी डालेंगे तो गुब्बारा फूल जाएगा, मतलब उसमें वाष्प उत्पन्न होगी। इसी प्रकार ठंडे पानी में डालेंगे तो वाष्प वापस जल बन जाएगी, इसलिए वह सिकुड़ जाएगा। अब है तराजू पर बंधी थैली को गर्म करने पर ऊपर नीचे होना। जैसे दोस्तों आपने एक तराजू पर 2 थैलियाँ बांध दी। अब आप एक थैली में जो गर्म हवा होती है वह भरेंगे तो हवा हल्की हो जाएगी, इससे तराजू ऊपर नीचे हो जाएगा। दोस्तों हमने पवन के सामान्य गुण भी पढ़ लिए हैं। अब हम जो इस टॉपिक में आए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं वह जान लेते हैं। नंबर 1 है, जहाँ तापमान अधिक होते हैं वहाँ की वायु हल्की होती है, जैसे भूमध्य रेखा। दोस्तों भूमध्य रेखा पर तापमान अधिक होता है और वहाँ की वायु हल्की होती है, जैसे भूमध्य रेखा पर। अब है, जहाँ तापमान कम होता है वहाँ की वायु भारी होती है, जैसे ध्रुव प्रदेश। दोस्तों जहाँ का तापमान कम होता है, मतलब जहाँ का तापमान कम होगा वहाँ पर ठंड अधिक पड़ेगी, और जहाँ का तापमान अधिक होएगा वहाँ पर गर्मी अधिक पड़ेगी। तो जहाँ का तापमान कम होता है वहाँ की वायु भारी होती है, और जहाँ का तापमान अधिक होता है वहाँ की वायु हल्की होती है। मतलब ये अपवाद है, जैसे ध्रुव प्रदेश। नंबर 3 है, गर्म व हल्की वायु का वायुदाब कम होता है। जैसे दोस्तों जो गर्म व हल्की वायु होती है उसका वायुदाब एकदम कम होता है। नंबर 4 है, ठंडी व भारी वायु का वायुदाब अधिक होता है। दोस्तों ठंडी व भारी वायु का वायुदाब अधिक होता है। जैसे कि हमने जो ठंडे प्रदेश के बारे में जाना था कि वहाँ की वायु भारी होती है, इसलिए वहाँ का वायुदाब भी अधिक होता है। अब है, हवा सदैव अधिक वायुदाब से कम वायुदाब की ओर चलती है। दोस्तों हवा होती है वह अधिक वायुदाब, मतलब जिस जगह का वायुदाब अधिक है तो है वहाँ से कम वायुदाब के क्षेत्र की ओर जाएगी। अब एक गर्म वायु फैलकर अधिक स्थान घेरती है। दोस्तों जो गर्म वायु होती है वह फैलकर अधिक स्थान घेरती है। जैसे दोस्तों हमने वो गुब्बारे वाला पढ़ा था उदाहरण, तो उसमें जो हमने गर्म पानी डाला तो उसमें गर्म वायु निकली, वाष्प, जो इससे वो पूरे गुब्बारे में फैल गई, इससे वह गुब्बारा फूल गया। ठंडी वायु सिकुड़कर कम स्थान घेरती है। जैसे दोस्तों हमने वही परखनली दूसरी ठंडे पानी के गिलास में डाला तो है उसमें जो ठंडी वायु निकल रही थी वह उससे सिकुड़ जाती है, क्योंकि वह कम स्थान घेरती है। दोस्तों आज हमने कक्षा 7 के पाठ 8 पवन, तूफान और चक्रवात पार्ट 1 पढ़ा। फ्रेंड्स सबसे पहले हम आज जो हमने बिंदु पढ़े थे वह देख लेते हैं। नंबर 1 है, पवन, तूफान व चक्रवात क्या होते हैं। नंबर 2 है, पवन के सामान्य गुण। नंबर 3 पे है, इस टॉपिक में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आपको आज के मेरे वीडियो में बहुत कुछ समझ आएगा। तो फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाएं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।